हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया हमारे चैनल पारस होम्योपैथी में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जोड़ों के अंदर आवाज आना यानी नोइजी जॉइंट्स या जॉइंट्स के अंदर टक टक कट कट या कटड़ कटड़ की इस तरीके की आवाजें आती है। अपन नोटिस करते हैं डेली रूटीन के अंदर वो क्यों आती है, इसका क्या कारण होता है या किस एज ग्रुप में आनी चाहिए, क्या क्या इसके कारण के साथ साथ के अंदर किस तरीके से इसको मैनेज कर सकते हैं और होम्योपैथिक मेडिसिन इसको किस तरीके से कंट्रोल कर सकती है, इसी के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और उसके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे जो हमारे नए वीडियोज आ रहे हैं उनकी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। अब दोस्तों, समझते हैं कि बॉडी के किसी भी जॉइंट से आवाजें आ सकती हैं। अब आवाज आने का सबसे बड़ा रीजन रहता है कि अपना जो जॉइंट होते हैं सबके अंदर अलग अलग तरीके की स्ट्रक्चर रहती हैं, लेकिन ज्यादातर जो आवाजें देखने को मिलती है अपने घुटनों के जॉइंट से, जब उठते हैं, बैठते हैं या चलते हैं तो मूवमेंट्स उसके साथ साथ में किसी दूसरे को सुनती है नहीं सुनती है, लेकिन अपने को जरूर सुन जाती है कि कट कट या टकड़ कटड़ कटड़ इस तरीके की आवाजें जॉइंट से देखने को मिलती हैं। अब दोस्तों, आवाजें सुनने से पहले अपन चर्चा करना चाहेंगे कि नी जॉइंट्स के अंदर किस तरीके के स्ट्रक्चर हो। जैसे अपने ये थाई बोन है, फीमर, टिबिया, फिबुला और इसके साथ में ये बीच का जो रेडिश पार्ट आपको पिंक पार्ट दिख रहा है वो है मेनिस्कस। इसके साथ में एक होती है कार्टिलेज और इसके जो कैप्सूल बना होता है जॉइंट कैप्सूल, इससे काफी सारे लिगामेंट्स जुड़े रहते हैं, वही पर्टिकुलरली क्रिएट करते हैं आपकी आवाज को। अब दोस्तों, आवाज कहां पर क्रिएट होती है, अब उसके अपन कारण पे चलते हैं कि किन किन कारणों की वजह से या अंडर 40 एज के अंदर अगर आवाजें आ रही है तो आपका हो सकता है जो जॉइंट स्पेस होता है या साइनोवियल फ्लूइड होता है उसके अंदर एयर बबल्स बनते हैं, हवा के बुलबुले टाइप बनते हैं और जब जब अपन मूवमेंट करते हैं वो बुलबुले फूटते हैं। फूटते ही हल्की सी टक या कटड़ जैसी पर्टिकुलर आवाज अपने जॉइंट से आती है, जिसको क्रेपिटेशन या क्रैकलिंग साउंड भी बोला जाता है। अब दोस्तों, उसके साथ साथ में कुछ गैस फॉर्मेशन होती है जॉइंट्स के, उसके एयर बबल्स की वजह से। सेकेंडरी कारण होता है कि आपके जॉइंट्स स्पेस के अंदर कहीं ना कहीं लिगामेंट्स आपके हार्ड पड़ जाते हैं या फिर आपके कहीं ना कहीं पुरानी कोई चोट लगी होती है, कोई स्कार बना होता है, उसकी वजह से भी कट कट की आवाज या टक टक की आवाज आने लग जाती है। दोस्तों, ये जो आवाजें हैं, जो लोग ज्यादातर सिटिंग रहती है, उनकी एक्सरसाइज कम रहती है, उनके अंदर भी आ सकती है, या फिर जो एथलीट्स लोग होते हैं जो जिनकी रनिंग ज्यादा होती है, या उन लोगों के अंदर जो एकदम से ज्यादा एक्सरसाइज स्टार्ट कर देते हैं, उनके जॉइंट से भी आवाज आना लग जाती है। दोस्तों, कई बार ट्रॉमा हो जाता है, कई बार हिट इंजरी आपके घुटनों के ऊपर लग जाती है, या कोई ऑपरेशन हो जाता है उसकी वजह से स्कार्स बिल्कुल हार्ड टिश्यू बन जाते हैं उनकी वजह से, या फिर कोई बोनी ग्रोथ होती है उसके ऊपर अगर ये जो लिगामेंट्स होते हैं अपने जॉइंट्स के वो ऊपर ऐसे स्लिप करते हैं, उससे भी कई बार आवाजें आने को देखने को मिलती हैं। ये नॉर्मल जो आवाजें हैं ये आपके लिगामेंट्स, आपके मेनिस्कस की वजह से या आपके जो जॉइंट कैप्सूल में कहीं कोई दिक्कत होने की वजह से भी हो सकती है। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती है बॉडी में चेंजेस होते हैं, जॉइंट्स में चेंजेस होते हैं, उन चेंजेस के अकॉर्डिंग कुछ डिजीज डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है। उन डिजीज की वजह से भी कई बार देखने को मिलता है जॉइंट्स के अंदर आवाज। दोस्तों, अंडर 40 अगर आपकी एज है, आपके आवाजें आती है तो उसको मैनेज किया जा सकता है, उसमें ज्यादा ऐसा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं होती है। तो वो हम आपको आगे बताएंगे किस तरीके से इसको मैनेज कर सकते हैं, क्या क्या आप डाइट में ले सकते हैं। अब दोस्तों, बात करते हैं कि आफ्टर 40 एज जॉइंट के अंदर अगर आपको आवाजें आना लग जाती है तो आपको जरूर डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए या आपके डिजीज का डायग्नोसिस जरूर करना चाहिए कि एक आवाजें क्यों आ रही है। दोस्तों, मेन रीजन होते हैं, कुछ डिजीज हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस या ऑस्टियो आर्थराइटिस के अंदर, या फिर जिसको गाउट बोला जाता है, यूरिक एसिड का लेवल अपने जॉइंट्स के अंदर बढ़ने लग जाता है यानी ब्लड के अंदर बढ़ने लग जाता है, तो भी आपके घुटनों से आवाजें आ सकती है। दोस्तों, कुछ जो आवाजें होती है वो जेनेटिकली होती है, यानी आपकी पीढ़ी टू पीढ़ी चल रही होती है, आपके पेरेंट्स के अंदर भी घुटनों में आवाज आती है तो आपके भी आ सकती है। ये होती है आवाज आने के मुख्य कारण। अब बात करते हैं दोस्तों कि इसको मैनेज कैसे कर सकते हैं अपन, यानी डेली रूटीन के अंदर अगर आपकी आवाजें आ रही है तो बिना किसी डॉक्टर के, बिना किसी मेडिकेशन के कैसे अपन इसको रिलीफ दे सकते हैं। दोस्तों, सबसे मेन रीजन रहता है आपके बॉडी के अंदर अगर गैस फॉर्मेशन हो रही है या डकारें आ रही है, काफी ज्यादा गैस पेट के अंदर बन रही है, तो उसको आप कंट्रोल करें। आपकी डेली रूटीन को आप इस तरीके से बनाएं जिसके अंदर आपकी एक्सरसाइज जरूर इन्वॉल्व हो। आप मेडिकेशन से जाने से पहले आप डाइट पे भी ध्यान दे सकते हैं। अब डाइट के साथ में आपको बता दूं, आपका वेट है बिल्कुल कंट्रोल रहना चाहिए। अब
कंट्रोल आपका रहता है कि डाइट भी आपकी उस तरीके की हो जिससे आपका वेट भी कंट्रोल हो, जिससे आपके जॉइंट्स पे ज्यादा स्ट्रेस या प्रेशर नहीं पड़े, उससे भी आवाजें आपकी कम हो सकती हैं। दोस्तों कुछ जो चीजें हैं डाइट के अंदर लेने से भी आपकी आवाजें ठीक हो सकती है। सबसे टॉप रीडिंग के अंदर आती है आपको डाइजेशन को ठीक करते हुए जो दाना मेथी आती है उसको आप यूज कर सकते हैं। भिगो के उसको मॉर्निंग टाइम के अंदर हल्का धीरे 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 चबाते हुए उसको यूज करेंगे तो आपके गैस फॉर्मेशन कम होगी, आपके जॉइंट्स को सपोर्ट मिलेगा और एंटी इंफ्लेमेटरी का वर्क करती है मेथी। सेकेंड जो चीज आती है दोस्तों बथुआ। बथुआ सबसे अच्छी चीज के अंदर माना जाता है, एंटीऑक्सीडेंट एंटी इंफ्लेमेटरी माना जाता है और जॉइंट्स को काफी सपोर्ट करने के अंदर मदद करता है बथुआ। बथुए को आप किसी तरीके से सलाद के रूप में या सब्जी के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों थर्ड नंबर का आता है चिया सीड्स। चिया सीड बहुत ही ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट के अंदर रिच क्वांटिटी के अंदर, उसके साथ साथ में ओमेगा 3 फैटी एसिड जो इसेंशियल एसिड्स होते हैं, फैटी एसिड, वो भी काफी मदद करता है आपकी जॉइंट के लिए। उसके बाद दोस्तों आता है आपका चिया सीड्स के बाद सिंघाड़ा आप यूज कर सकते हैं जिसके अंदर रिच कैल्शियम क्वांटिटी होती है और इसके साथ में काले चने का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। काले चने का इस्तेमाल आप स्प्राउट के रूप में या दाल के रूप में या किसी तरीके के काले चने को अगर आप किसी अपनी डेली रूटीन के अंदर कंजप्शन बढ़ाते हैं तो भी आपको मदद मिलती है आपकी जॉइंट्स के कट की आवाज के अंदर। अब दोस्तों बात करते हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन का क्या रोल रहता है। अगर आप इन चीज़ों से अगर आराम नहीं आपको मिल पा रहा है तो उसके साथ में आप होम्योपैथिक मेडिसिन भी यूज कर सकते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन में टॉप रीडिंग मेडिसिन आती है कैलकेरिया फ्लोर। कैलकेरिया फ्लोर 6 की 4 गोली दिन में 3 बार लेने से आप महीने से 2 महीने तक रेगुलर यूज करें, धीरे धीरे कट की आवाज आपकी बंद हो जाती है। सेकेंड जो मेडिसिन आती है दोस्तों एसिड बेंजोइकम। एसिड बेंजोइकम उन केसेस के जो गाउटी डायथिसिस होता है जिनके अंदर गठिया के चांसेस ज्यादा, जॉइंट पेन की समस्या ज्यादा रहती है, उनके लिए एसिड बेंजोइकम बहुत बेहतर वर्क करती है और आपके कट की आवाज को आराम से ठीक कर देती है। इसकी 10-10 बूंद आधा कप पानी के अंदर डाइल्यूशन को आप 2 से 3 महीने तक अगर लेते हैं तो आपके जॉइंट्स की प्रॉब्लम साथ साथ में कट की आवाज भी आपकी ठीक हो जाती है। थर्ड नंबर की टॉप रीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों कोस्टिकम। कोस्टिकम उन केसेस में वर्क करती है जहां पर जॉइंट स्टिफ होने के बाद में अपन मूवमेंट करने की कोशिश करते हैं और उसमें कट की आवाज आती है तो कोस्टिकम का बहुत ही बेहतर रोल देखने को मिलता है। 200 पोटेंसी के अंदर 10-10 बूंद आधा कप पानी में दिन में 3 बार लें, 2 से 3 महीने तक कंटिन्यू यूज करें आप, इनका आपको श्योर रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों किसी तरीके की क्यूरी या किसी तरीके का आपका क्वेश्चन हो तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जाके भी आप हमारे से जानकारी ले सकते हैं या फिर आप हमारे वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाके आप उसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं या कमेंट्स भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें, उसके बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे जो हमारे नए वीडियो आ रहे हैं उनकी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, जियो जिनके करंग होम्योपैथी के संग। धन्यवाद दोस्तों।